love banging as well. Your neighbors have spoken so much about your banging. जब तुम बैचलर थे, तुम्हारा बिल्डिंग हिलता था because you loved banging. वो मेरा नेबर और मेरा बिल्डिंग, वो तुम्हारा नेबर और तुम्हारा बिल्डिंग था. When I'm talking about banging, EDM music, यार तुम EDM music I बजाते हो. don't even listen to EDM. I think you listen to idiot music. पर ये बैंगिंग कौन सा, ये कैसा साउंड जाता है तुम्हारे घर से? मेरा घर रेनोवेशन में था, वो बैंगिंग की आप शायद बात करो. ओ अच्छा, कारपेंटर ठोक रहे थे अंदर, वो मैं नहीं था, वो वर्कर्स थे. तो माने जब भी वर्कर्स को ठोकना है वो आपके घर में आके रेनोवेशन के लिए आ जाते हैं इन टर्म्स ऑफ कारपेंट्री वर्क. In terms of civil work, I don't know what work you're talking about. तो दैट वाज द ओनली बैंगिंग साउंड. Yes. अच्छा, तो लोगों का पहली बार आफ्ताब ने क्लैरिफाई किया जो उनके घर में वो सिर्फ कारपेंटर्स करते हैं. Yes. So, लेकिन सिद्धार्थ, तूने अपने घर में जो क्लैरिफाई देना था, तूने वो क्लैरिफाई नहीं किया. अरे वो बैंगिंग नहीं है, वो तो मेरी बीवी मुझे मारती रहती है, वो है यार. तुषार, तुम्हारे घर से भी कभी कभार मैंने सुना जू में तुम रहते हो, बहुत बैंगिंग साउंड्स आते हैं यार. सो वी वांट टू क्लैरिफाई व्हाट म्यूजिक बैंगिंग साउंड्स है. तुम अपने आप को स्लैप करते हो बिकॉज़ आई हर्ड यू लाइक स्लैपिंग योरसेल्फ. आपने बहुत कुछ सुना है, कौन सुनाता है आपको ये बातें, लेकिन डेफिनेटली मेरे घर में कोई बैंगिंग साउंड आती नहीं है. आपको पता नहीं सपनों में आती होंगी बैंगिंग साउंड, और आप मेरे बारे में सोचते होंगे अपने सपनों में, तो शायद आपको लगता होगा कि ये बैंग कर रहा है, शायद आपके सपनों में मैं बैंग कर रहा होता हूँ, तो आप पता नहीं क्या क्या हो जाता है आपको उसके बाद, और फिर आपको लगता है कि आप मतलब मैं अपने आप को स्लैप करूं, शायद आप अपने आप को नींद में स्लैप करते होंगे. बट यू लाइक स्लैपिंग योरसेल्फ. क्या कभी आपको लगता है मैं आपको थप्पड़ मारूं, जैसे फैफी सडनली मुझे सिद्धार्थ अपना बेल्ट दे और सडनली मेरे बेल्ट से अपने आप को मारता रहता है. करेक्ट. सिद्धार्थ, तुषार only likes doing slapstick comedy. अच्छा, अरे पंच लाइन मार दीस भाई, मार दीस.